ਇਹ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਕੋਈ ਅਧਿਕਾਰ ਖੇਤਰ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇਹ ਤਾਂ ਕੰਮ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ ਕਿ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਕਰੇ ਆਪਦੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਅਕਾਬ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕਵੇ ਅਸੀਂ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਦੇ, ਕੋਈ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਉਹੀ ਹਾਲ ਬਿਜਲੀ ਸਮਝੌਤਿਆਂ 'ਚ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕੰਕਰੈਂਟ ਲਿਸਟ ਆਈਟਮ ਨੰਬਰ 38 ਇਹ ਕੰਕਰੈਂਟ ਲਿਸਟ 'ਚ ਹੈ। ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਸਿਟੀ ਇਹ ਅੰਡਰ ਸੈਂਟਰਲ ਐਕਟ ਬਣੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਨਹੀਂ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਦੀ। ਭੰਬਲ ਭੂਸਾ ਕੇਵਲ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਡਰਾਮਾ, ਔਰ ਜੇ ਰੱਦ ਕਰਨਾ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੋਈ PPA ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕੈਬਨਿਟ 'ਚ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਉਦਣ ਵੀ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਭਾਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਪਿਆਰੀ ਹੈ। ਕਦੇ BSF ਦੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਤਿਵਾੜੀ ਮਨੀਸ਼ ਤਿਵਾੜੀ ਜੀ ਦੇ ਕਈ ਬਿਆਨ ਆਏ, ਔਰ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੀ ਭਾਵਨਾ ਛੱਡੋ, ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਸੀਰੀਅਸ ਅਬਾਊਟ ਐਨੀ ਕੋਜ਼, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਪਿਆਰਾ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਪਿਆਰੀ। ਕਦੇ BSF ਦੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨਹੀਂ ਗਏ ਅੰਡਰ 131, ਔਰ ਉਹੀ ਹਾਲ ਬਿਜਲੀ ਸਮਝੌਤਿਆਂ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਉਦਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਈ ਸੀ ਕਿ ਦੇਖੋ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ 17.91 ਰੁਪਏ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਮਝੌਤੇ ਕੀਤੇ। ਆ ਮੈਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਡਾਕੂਮੈਂਟ, ਆ ਵੇਖ ਲਿਓ ਜੀ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਇਹਦੇ 'ਚ। ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਮਿਸ਼ਨ ਸੋਲਰ ਮਿਸ਼ਨ, ਇਹ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸੋਲਰ ਮਿਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੂ? ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਤਹਿਤ 100 MW ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਜੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਆ ਮੈਂ ਅਗਲਾ ਕਾਗਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦਾ ਇਹਦੇ 'ਚ, ਇਹ 'ਚੋਂ ਦੂਜਾ ਨਹੀਂ ਤੀਜਾ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਐਂ ਕਰ ਚੌਥਾ ਲੈ ਜਾ, 3.2 ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਅੰਦਰੋਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ, ਆ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਦ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਲਿਸਟ ਆਫ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਕੰਸੀਡਰਡ ਫੋਰ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸ਼ੈਲ ਬੀ ਪ੍ਰਪੇਅਰਡ ਬੇਸਡ ਔਨ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਸ ਫੁਲਫਿਲਿੰਗ ਅਬਵ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਕੰਸੀਡਰਿੰਗ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਆਫ ਫਸਟ ਕਮ ਫਸਟ ਸਰਵ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਤਾਂ ਟੈਂਡਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਇਹ ਕਿਹਨੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ? ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ, ਔਰ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕਿਹਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ? ਜਿਹਨੂੰ ਇਹ ਠੋਕੋਤਾਲੀ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਮੁੰਨੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਉਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀ, ਦਿੱਤੇ ਵੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਫਸਟ ਕਮ ਫਸਟ ਸਰਵ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕੀ ਹੈ ਕਿ 12 ਰੁਪਏ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 20-22 ਪੈਸੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦਊਗੀ, ਔਰ 5 ਰੁਪਏ 5.5 ਰੁਪਏ ਜਾਂ 5.67 ਰੁਪਏ ਸੂਬੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਊਗੀ। ਔਰ ਉਸ ਅਗਰੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਈਨ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤਾ ਜੀ? ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਉਹ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਗਜ਼, ਜੈ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਇਆ ਨਾ ਹੁਣ ਉਹ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ, ਜਿਹਨੂੰ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਦੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਪੇ ਕਮਿਸ਼ਨ ਹੀ ਲਾਗੂ ਕਰ ਰਹੇ, ਆਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਹ ਕਾਗਜ਼ ਨੇ, ਮੈਂ ਵਿਦ ਪਰੂਫ ਲਿਆ। ਆਹ ਕੀ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ? ਸ਼੍ਰੀ ਜੈ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ ਇਹ ਕਾਗਜ਼ 'ਤੇ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ, ਅੱਗੇ ਆ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਗਨੇਚਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਕੀ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਹਾਵਰ ਅ ਨੋਮੀਨੇਟਿਵ GBI ਵਿਲ ਬੀ ਪੇਬਲ ਟੂ ਦੂਲਿਟ ਯੂਟੀਲਿਟੀ ਬਾਏ ਇੰਡੀਅਨ ਰਿਨਿਊਬਲ ਐਨਰਜੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਏਜੰਸੀ ਇਰੇਡਾ, ਦਿਸ ਵਿਲ ਬੀ ਡਰਾਈਵ ਐਂਡ ਐਜ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸ ਬਿਟਵੀਨ ਸੋਲਰ ਪਾਵਰ ਟੈਰਿਫ ਡਿਟਰਮਿੰਡ ਬਾਏ CERC, CERC ਮਤਲਬ ਸੈਂਟਰਲ ਰੈਗੂਲੇਟਰ ਕਮਿਸ਼ਨ ਫੋਰ ਦ ਕੰਸਰਨ ਸੋਲਰ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਲੈਸ ਐਂਡ ਅਜ਼ਿਊਮ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆਫ 5.5 ਰੁਪਏ, ਇਕੱਲਾ 5 ਰੁਪਏ ਕੁਛ ਪੈਸੇ, ਜਦੋਂ ਸੋਲਰ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, 15-16 ਕਰੋੜ ਦਾ, ਔਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਲਿਸਟ ਅੱਗੇ ਜਾਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਆਹ ਸਾਰੀ ਲਿਸਟ ਹੈ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਆਲ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦਿੱਤੇ, ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਕੱਲੀ ਅਲਾਟਮੈਂਟ ਸੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਮੈਸੇਜ ਵੀ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਡਾਕਟਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਾਰੀ ਕਰਦੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦਾ, ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਵੇ
कि मजीठिया डॉक्टर फरूक अब्दुल्ला जी का मैसेज और उस तो अगे जाके आ डॉक्टर मनमोहन सिंह जी का मैसेज लै लो पढ़ लो पूछ इनू कह अकालिया करी जाता कि इन्होंने करता उन्होंने करता जे हिम्मत है हुण मैं कहना चन्नी साहब दे परचा फिर अज मनमोहन सिंह डॉक्टर साहब का काम है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जे कही है जे जदों सबसिडी आवे और वो कोई प्रोजेक्ट पैन इंडिया च देन ग्रीन एनर्जी नू डिवेलप कर ली अज आ हो रही है ना क्लाइमेट चेंज के उत्ते कई मीटिंगा उत्थे की कह रहे हैं कि थर्मल बंद होने चाहिए ये सारी चीज़ां नू मद्देनज़र रखते हो जब थोड़े कोल एक मैगावाट सोलर नहीं सी ये सारिया स्कीमां शुरू कीतियां सी मगर विधानसभा च झूठ बोली गए कि देखो जी पंजाब के खजाने चो 17.91 रुपए देते बिल्कुल झूठ नहीं दिते 12.5 रुपए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 5 रुपए कुछ पैसे पंजाब सरकार दे वो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम लोगों ने सीधे अप्लाई किया और एलोकेशन भी दिल्ली ने की आ अगली गल मैं थोनों दिखा दिया आख लो उदन भी मैं विखाई सी उदन फोटो लभदी नहीं सी चज ना आ जिहड़ा ठोकोताली है ना आ देखो किड्डा खुश हो रहा कौन खड़े है नाल अब्दुल्ला साहब आ आ आ एक फोटो आ दूजी फोटो मारदा ताड़िया कि नहीं पीपीए आ तुसीं पढ़ लो आ इत्थे अलॉटमेंट का नाम है जी आ जियोर पावर आ इत्थे नी पत्थर है एन पढ़ लियो सारा कुछ एन कहूँगे तो वीडियो भी दे दूंगा ना नाले भंगड़ा ही पाउंदा गया सी एवें कितें जिवें अजकल रुस के बह जांदा ना उहो जिहा काम नहीं है आ सारे डॉक्यूमेंट्स मेरे को एडा वड्डा कागज है कि इन्हां तो जवाब एक गल का नहीं आना क्योंकि सारी अलॉटमेंट पेज वाई पेज सारे ऑल इंडिया की अलॉटमेंट सी और अंडर जवाहरलाल नेहरू रिन्यूएबल मिशन अलॉटमेंट हुई सी मैं अगली गल कहना की चाहना जी ये देखो सोलर उदों लग्या क्यों अज ये सारा कुछ जो हो रहा ना पीपीए तो रद्द कोई नहीं किया एक करप्शन का नवा वड्डा केंद्र बना रहे इलैक्शन आई है ये जान बुझ के प्राइवेट इनवैसटर डराउंदे आ माहौल बनाउंदे आ क्योंकि मुख्यमंत्री का क्या देखो उस गल ते बड़ा असर होंदा जिन्हें इनवैसमेंट की है वह घबरा जांदा इस गल तो कि मेरी इनवैसमेंट हुई है मेरा और अग्रीमेंट होया किदे किदे नाल है एन पारदर्शनी तरीके नाल एक रेट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिहड़ी इन्हां दी रेगुलेटरी बॉडी है वह डिसाइड करती है उस रेगुलेटरी बॉडी तो पंजाब की रेगुलेटरी बॉडी अडोप्ट करती है तो रिवर्स बिडिंग कराउंदी है अज तक एक केस भी कोर्ट च चैलेंज नहीं होया नॉट ईवन वन केस और एंड पारदर्शी तरीके नाल होए और अज यही कारण है कि जब किसी ने हजारा करोड़ और मैं थोनू ये भी दसना चाहना कि सोलर च इनवैसमेंट किन्नी आई अज तक पंजाब च उन्नी इनवैसमेंट नहीं आई $1 billion ऑलमोस्ट 6,000 करोड़ रुपया देश के दुनिया के कोने कोने तो आके लोगों ने सोलर च इनवैसट किया और इनवैसट कितने कितने किया बॉर्डर ते कोई इंडस्ट्री लग रही है नहीं सब तो जे अज कोई 1,000 करोड़ रुपए की इनवैसमेंट बॉर्डर ते हुई फॉरेन इनवैसटर्स ने कोई 600 करोड़ ये इनवैसट किया अड और NRIs ने भी ये कोई 1,500 करोड़ की इनवैसमेंट की टोटल जे मैं ऐड करा रूफटॉप सोलर ते सारा कुछ ला के 6,000 करोड़ की ये इनवैसमेंट हुई है और अज जिन्हें भी ये क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर डिस्कशन हो रही है वो की कह रहे हैं कि रिन्यूएबल एनर्जी नू इनकरेज करो RPO ओबलीगेशन ने कि जिन्नी पावर प्रोड्यूस होंदी है उहदे च थोड़ा इन्ना रिन्यूएबल सोर्सेस तो पावर चाहिए नहीं तो थोनू पेनल्टी लगू वो कागज़ भी मेरे को सारे इत्थे आ थोड़े तो वेखे नहीं जाने सारे कागज़ थोड़े सामने रख दूंगा कि आ ओबलीगेशन तहत जेड़ा नहीं लाउंदा सी ओनू ओदे ते जुर्माना लगदा सी और तुसी वेखो जद असी सोलर लवाए अज मैं एग्जाम्पल दे तौर ते दसना चाहुंदा कि कोई 6,000 करोड़ दी इनवैसमेंट आई कोई 4,500 एकड़
उस एरिए च मालवे च जिथे सेम का प्रॉब्लम सी जिथे लोगों की जमीन च फसल नहीं हो रही सी ओनू उस वेले एडवांस चैक राही जो नो इनकम सी जमीन चो 50,000 रुपया ओनू पर एकड़ एडवांस चैक मिलता सीगा और 6% उहदे ते एस्केलेशन मिलती सी प्राइवेट कंपनी की। कोई 4,000 बंदा डायरैक्टली इनडायरैक्टली इहदे च इंपलॉयमेंट होई है। तो जे 25 साल का तुसी देखो उहदा रिकॉर्ड, एक किसान नू जे 50,000 रुपया उन्हूं पहले साल से मिल रहा है, जे तुसी जाके उहदा अखीर ते साल तक का सारा कढ़ो 25 सालों नू, उन्हूं घट्टो घट नहीं तो मैनू जो है कैलकुलेशन आई है कोई 1.5 करोड़ रुपया एक किसान नू 5 मेगावाट च 1 मेगावाट च 5 एकड़ जमीन पिछे 1.5 करोड़ रुपया मिलना। दसो केड़ी अशोर्ड इनकम है 1.5 करोड़ दी किसे किसान नू पता लग जाए कि अगले 25 साल तक मेरी अशोर्ड है। और जेड़ी 50,000 तो शुरू हुई है 25वें साल उहदी जो ठेका जमीन का वह 2.5 लाख रुपए एकड़ होना। मेरा जिहड़ा कहण दा भाव है कि जे ये कुछ शरारत करते आपकी करप्शन वास्ते ठगी ठोरी वास्ते किसान भी इफेक्ट हो, क्लीन एनर्जी भी इफेक्ट हो, और रिन्यूएबल एनर्जी जेड़ी एक ओबलीगेशन है सेंटर वालों उहदे ते भी बहुत वड्डा एक गिरावट आऊगी जिहदी पेनल्टीज लगनियां ने। इसलिए जेड़ा मुख्यमंत्री उठ के अंदर एवें झूठ से झूठ बोली जाए और लोगों को गुमराह करने की कोशिश करे, मेरा अज थोनू कुछ कागज़ विखाउण दा मकसद यही सी दैट दीज वर ऑल अंडर नैशनल सोलर मिशन तहत जवाहरलाल नेहरू दे नौते स्कीम सी स्टार्टेड बाय डॉक्टर मनमोहन सिंह जी एंड फरूक अब्दुल्ला जी ने सब नू इन्हां दे काम कीते ते दूजियां ते मरन की कोशिश की जा रही। तुसी कोई सवाल पूछ रहे हो दस दिओ जी। मैं बार बार कह रहा अज इनवेस्टर का जिहड़ा सेंटीमेंट है ना जी ऑल टाइम लो है पंजाब च। उन्हूं देखो किसी ने भी पैसा लाउणा उन्हूं एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी तो चाहिए होगी, जे मैं इनवेस्ट कर रहा मेरी इनवेस्टमेंट ते कोई रिटर्न आवे। मगर जे कोई मुख्यमंत्री अपनी सिर्फ ते सिर्फ राजनीति कारण झूठ बोलन कारण धोखा देन कारण यह जा माहौल खड़ा करता सिर्फ पैसे लैण के चक्कर च, क्योंकि अज तक कोई PPA रद्द होया नहीं होया क्योंकि एक कानून बनया 25 साल के अग्रीमेंट होए सेंटर रेगुलेटर नाल भी ते पंजाब अखबार की खबर भी सी इन्होंने कोई पावर प्लांट पता नहीं कितों देता भावें थर्मल की मैं गल करदा सारे स्टे हो गए हले ट्रिब्यूनल की स्टे हो गए। इसलिए सारा कुछ जिहड़ा ये झूठ बोलन की कोशिश कर रहे हैं ये केवल तो केवल जिहड़ा 18 नुक्ता प्रोग्राम आपका लोगों के अगे साबित करने की कोशिश से कि असी काम सही कर रहे झूठ बोल के काम चलाना चाहते और कुछ नहीं। और मैं तो समझदा आ मुख्यमंत्री साहब की फोटो लाइए तो बनू वड्डा एक्टर, एक करू ठोको ताली नूं भी फेल। वेखो आ कदे मुख्यमंत्री का काम वेख्या आ फोटो इहदियां विखाई पाऊ चंगी तरह विखा दे। फोटो शूट चल रही है, किसान मर रहा, मुलाजम धरना दे रहा है, कच्चा मुलाजम पक्का होना चाहता, दलित भरावां दी आपदी शड्यूल कास्ट भाईचारे दी आपदियां प्रॉब्लमां ने, किसी नूं पेंशन नहीं मिल रही, किसी नूं नौकरी नहीं मिल रही, तो मुख्यमंत्री साहब नूं एडा टाइम है कि यह फोटोशूट आ। मैनूं किसी ने दस्या कि घट्टो घट 5-7 घंटे लाए क्योंकि थोड़ा फेयर एंड लवली भी मतलब मेकअप भी होया सी इत्थे कम थोड़ा मतलब की कुछ करते फिरते दसो किहड़ा ड्रामा रचिया। और देखो इस तरह इश्तिहार पेट्रोल का भी दिता सी कि जी अज पंजाब का डीजल तो पेट्रोल का रेट सब तो सस्ता है, सारी अखबारों ने सारी चैनलों ने अगले दिन पोल खोल दी, आ भी पोल खोली है। दिस इज ओनली एन अटैम्प्ट लोगों बुद्धू बनाउण दा मूर्ख बनाउण दा। और मैं अखीर च कह सकदा मुख्यमंत्री साहब इधर ही बेसमझ ने, नासमझ ने, डंब ने, जां लोगों मूर्ख बनाउणा चाह रहे, तां समां हौली हौली दस ही दूगा। और उही शक पै रहा
कि जिवें पी एच डी च फेल होई सी इकनॉमिक दे स्टूडेंट भी कितने इस तरह की इकानमी चलाउण लग गए तो पंजाब दा रब राखा फिर वो नाल जिहड़े खजाना मंत्री है पौने पांच साल कढ़ते उन्हें कहिंदियां ने खजाना खाली और जिहड़े वो ठोकोताली है रोज़ भाषण दिंदा देखो जी 3 लाख करोड़ का खर्चा पै गया कहिंदा है ही कोई प्रॉब्लम नहीं चक दिओ फटे कोई प्रॉब्लम ही नहीं कौन सच्चा हुण इज़ द राइट बैठा बंदा सही बोल रहा कि खब्बे हथ बैठा सही बोल रहा जां विचकार लग सही बोल रहा ये हालात बने पंजाब दे हाँ जी आ सच मैं वह भी दस दिया इतने एक कागज होर सी कागज ना असल तुहानू विखाउण वाले सी बड़े अच्छे मूड च विखने आ वेखो किन्ने अवार्ड मिले आ आधे तो डॉक्टर मनमोहन सिंह ने दिते गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अवार्ड दिते आ रिन्यूएबल एनर्जी लिए 10 लिखे मैं लगता आधरले पासे वेखी 10 अवार्ड इस करके जिहड़ा साडा बंदा अनिरुद्ध तिवारी जी उन्होंने लाया चीफ सैकटरी तो उत्थे चलाता भंबल पूछा मैं ऐ कर दूँ मैं वह कर दूँ केवल तो केवल पैसे लैण लई सब तो पहला परचा तो इतने देना पैना चीफ सैकटरी से फिर लाया क्यों जी एडा माड़ा सी तो ये बड़ी सोचन विचार वाली गल्लां ने कि सारी एक्सरसाइज इनवैसटर डराउण वास्ते लोगों नूं मूर्ख बनाउण वास्ते और 1 रुपए 22 पैसे ये लैवी पैसे लैवीज इकट्ठा करते एक यूनिट पिछे सब तो वध हैवीली टैक्स कोई यूनिट बिजली का है तो पंजाब च एक जेब चो लैंदे आ दूजे चो कहिंदे छड़ता मगर छड्डिया कादे लई है 1 महीने वास्ते जदों हाले तुसी 20,000 करोड़ का बिजली बोर्ड का देना है और अगली सरकार नहीं ये सबसिडियां देनिया ने इस केवल तो केवल एक एक्सरसाइज लोगों एक पी आर एक्सरसाइज है जिवें मैं फोटोशूट विखाई सी एक केवल तो केवल मूर्ख बना के घर ही वोटा लै लो जो काम उदों इन्होंने नाल हो के कैप्टन अमरिंदर सिंह दे नाल कीता सी गुटका साहब दीआं सौवां खाधी सी हुण कल्ला अली बाबा बदल गया हुण 40 चोर उस काम नूं हो गए होर कुछ फर्क नहीं देखण नूं मिल आ वाइट पेपर भी एक इन्होंने बनाया सी मैं पुछना चाहुंदा चन्नी साहब वो वाइट पेपर तां कढ़ो नहीं तां मैं दे दिंदा जिहड़ा इसे कैबिनेट च कैप्टन दी कैबिनेट च मैंबर सी आ कैबिनेट का एजेंडा एजेंडा नंबर 2 बिजली विभाग के याद पत्र मिति 7 मार्च 2021 के विचार वटांदरे उपरंत इस दे पूरा विच पैरा विच दर्ज तजवीज मंजूर की गई वह कि मंजूर की गई काउंसल ऑफ मिनिस्टर इज रिक्वेस्टेड टू अपरूव द ड्राफ्ट वाइट पेपर ऑन पावर सैक्टर ऑफ पंजाब प्लेस्ड एज एनेक्सचर बी एंड फर्दर ऑथराइज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर पंजाब टू मेक चेंजेस इन द फाइनल ड्राफ्ट पेपर ए वाइट पेपर मैं जारी कर देना जिहड़ा चन्नी साहब ने तो 2 करते एक चोन नूं मद्देनजर रखदे आ एक पहला कैबिनेट दे हिस्से होंदे आ इह कीता सी इन्हां ने मार्च दे महीने बनाया सी जिहड़ा लई फिरदे इह भी कढ दिओ को तुहानूं लग जू पता कि केड़ा असली वाइट पेपर है ते केड़ा चुनाव नूं वेख के वाइट पेपर जारी होया और उहदे च क्या भी की आ मैं उस दिन भी कागज दसे सी आ भी विखा दे कि वकीलों दे इन्होंने राय मनी सी मंगी सी और वकील कौन सी चिदंबरम साहब कपिल सिब्बल जी एम जी रामचंद्रन ते एक इहदे च होर वकील साहब लिखे अभिषेक मनु सिंह भी जी इन्हां दी राय भी दस दो की आई सी क्योंकि पहला तो तुसी उस कैबिनेट के हिस्से सी जिन्हें सारा कुछ अप्रूव किया तो मेरा कहने का भाव कल्ला एक है दिस इज ऑल चुनावी स्टंट चल रहा होर कुछ नहीं जी थोड़े कुछ सवाल जी।